तो हेलो दोस्तों, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज फिर हम यानी कि जो जंगल के जो नाला हमारे खेत के पास निकल रहा है, तो वहीं पर एक और वीडियो बनाने आए हैं, ताकि हमको यहाँ पर यानी 2 दिन पहले हमको गांव से कुछ खबर आई थी कि यहाँ पर जो भाई जो जानवर होता है शेर, यानी कि उसकी आवाज़ सुनी थी। तो भाई वही आज चेक करने आए हैं और वापिस से हम इस पीछे जंगल में जाएंगे, यानी कि जो नाला है जंगल के तरफ जा रहा है वो ये नाला हमारे पास में। तो अभी हम वीडियो में बने रहे आप। तो फाइनली हम उस जगह पर आ चुके हैं जहाँ से मतलब आवाज़ आती है, यानी कि शेर की आवाज़। दोस्तों आपको पता है कि इतनी जोर से जो आवाज़ निकालते भाई, काफ़ी कानों में तक आवाज़ आती है। तो यहाँ पर देख सकते कुछ इस टाइप का है भाई ये नाला, जो अभी 5-6 दिन पहले यहाँ पर पानी आया था और बारिश हुई थी यहाँ पर। तो भाई यहाँ पर कुछ ऐसा सीन है, और जो उधर का रास्ता भी दिखाएंगे जहाँ पर वो पानी जाता है, यानी कि जंगल की साइड में। तो वीडियो में बने रहे आप। तो हेलो दोस्तों, हम जिस जगह की बात कर रहे थे हम उसी जगह पर आ चुके हैं। तो यहाँ पर जो पीछे देख सकते हैं इधर की साइड सभी पानी, उधर का साइड यानी कि उधर का पानी और इधर का पानी। तो पानी इधर की साइड जाता है, ये जा रहा है दोस्तों जंगल के, यानी कि मेन जंगल में। और भाई ये जंगल का नाला आ रहा है हमारे खेतों के साइड में, जो खेत जस्ट इधर है और एक खेत इधर है भाई। तो भाई अकेला आने में काफ़ी फटती है, और एक बंदा मेरा उधर है, तो इतना आज डर नहीं लग रहा। हमने पिछले वीडियो बनाए थे भाई, हम खुद अकेले आए थे भाई, काफ़ी फट गई थी हमारे यहाँ तक, उधर तक गए थे। यहाँ पर देख सकते हैं जो कुछ इस टाइप का है भाई, अकेले आने में काफ़ी फटती है यहाँ पर। अभी हम उधर से आए हैं, तो अभी उधर थोड़ा लेके चलते हैं आपको। और भाई अकेले में तो फट रही, फिर भी जाएंगे आपको दिखाएंगे भाई। यहाँ पर आवाज़ और जो पंजे का निशान है तो भाई वो भी दिखता है, जो भी पानी के साथ दोस्तों नहीं दिखेगा यहाँ पर। यहाँ पर पानी अभी भी भरा हुआ है, तो यहाँ पर साथ जो कुछ इस टाइप का पानी आता है दोनों तरफ से। और भाई यहाँ पर ऊपर देख सकते काफ़ी पेड़ की और आवाज़ आ रहे हैं यहाँ पर। जो मेन दोस्तों जगह ये है, जो सब पानी उधर की साइड जाता है। और भाई यहाँ पर इतनी फटती है ना भाई। हमारा घर तो भाई यानी कि खेत पे है, और हम खेत पे रहते हैं, हमको भी खूब आवाज़ आती है। और जितने भी यहाँ पर जो काम करते हैं उनको भी आवाज़ आती है भाई, शेर की और बहुत सारे जानवर की आवाज़ आती है भाई यहाँ पर। जो पीछे देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस टाइप का है। और ये भाई बहुत आगे तक जा रहा है, और हम आगे इतना नहीं जाना चाहता है, ताकि काफ़ी डर लगता है। और कहाँ तक जा रही है हमको नहीं पता। हम बस यानी कि हम सीधे गाड़ी से गए थे पहले, यानी कि रोड पे घूमने वहाँ पर दर्शन। तो भाई कुछ इस टाइप का है यहाँ पर गुजरात, यानी कि भावनगर गाड़िया साइड के साइड में। और ये कुछ ऐसा सीन है यहाँ पर, डर काफ़ी लगता है, फिर भी दोस्तों हिम्मत करके हम आए हैं। तो साथ में दोस्तों हम हथियार लेके भी आए हैं, ताकि भाई डर ना लगे। और अभी की दोस्तों सुबह है, फिर भी टेंशन वाली बात नहीं, क्योंकि रात को काफ़ी डर लगता है यहाँ पर आने में। तो दोस्तों अभी हम हथियार लेके आए हैं, और एक बंदा वो रही है तो देख सकते सामने। तो भाई ये भी वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करता है। तो दोस्तों इस वीडियो आपकी क्या इच्छा है, इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और आपको मिलते हैं ऐसे अगली वीडियो में, तब तक ले बाय बाय।